असल वीवरस एक और बचत बाज़ार ढूंढ निकाला है भाई जहाँ पर ऑयल पाँच सौ रुपये किलो मिल रहा है और भी बहुत सस्ती सस्ती चीज़ें चीनी है चावल और तेल है और दालें हैं और बहुत सारी चीज़ाएँ सब्जी फ्रूट वगैरह तो आइए देखते हैं कि कौन सी चीज़ क्या किलो मिल रही है जी अंदर चलते हैं अंदर चल के देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर देखें कि यहाँ पर भी नज़र आ रहा है जी सब्जी यहाँ लगी हुई है यहाँ पर राशन नज़र आ रहा है यहाँ पे जी बचत बाजार और महंगाई से परेशान आवाम और सफ़ेद पोश अफराद के लिए खसूस ये देखें जी ये एक और बोर्ड है यहाँ पे फ्रूट वग़ैरह दिख रहे हैं अंदर चलते हैं अंदर चल के देखते हैं कि क्या चीज़ किस रेट पर मिल रही है हम अंदर आ चुके हैं और ये स्टार्ट में हमारे खजूर है जात हैं सब्ज़ी दालें चने और ऑयल भी यहाँ रखा हुआ है ऑयल मैंने बता दिया आपको बेसन है ऑयल पाँच सौ रुपये किलो है चीनी चावल ये दालें वग़ैरह रखी हुई हैं अलग अलग किस्म की और जी ये कंपनी के बेसन भी हैं नेशनल सूर्ख मिर्च पाउडर है ये प्याज़ सामने रखी हुई है आलू रखे हुए हैं टमाटर रखे हुए हैं जी तरबूज रखा हुआ है खरबूजा रखा हुआ है और ये दूध एवरीडे जो कि दूध नहीं होता वाइटनर होता है और इसी तरीके से ये खजूर ये रखे हुए हैं और पत्ती फैमिली मिक्सचर ये रखी हुई है जी और अब आ जाते हैं रेट इन चीज़ों के कि कौन सी चीज़ क्या किलो है कि किस हिसाब से बिक रही है वाले अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम भैया बचत बाज़ार लगाने की वजह पहले तो बताइएगा दूसरा ये है कि यहाँ का एड्रेस बताइएगा तीसरा आपके पास बचत बाज़ार में बहुत सारे आइटम मैंने व्यूवर्स को दिखाए हैं तो इनकी कीमतें जो तेल चावल चीनी इन जो ख़ास अहम चीज़ें जो काम आती हैं वो चीज़ें आप व्यूवर्स से शेयर कीजिए अच्छा जी पहली चीज़ तो ये आपने मेरे से तो पूछा इसकी वजह क्या है इसकी वजह ये है कि मतलब अचानक पाकिस्तान में ऐसे हालात का डाउनफॉल हुआ है इतना गंदा इन्फ्लेशन आया है हर चीज तकरीबन चालीस परसेंट अप हो गई है जो चीज़ सौ रुपये की थी अभी तक वो मार्केट में एक सौ चालीस रुपये की हो गई इस है इस वजह से हम लोगों ने बचत बाजार लगाया अपना अच्छा चावल के प्राइस हमारे पास जो है ना वो तकरीबन एक सौ पैंसठ रुपये के जी है और वो मार्केट में अभी दो सौ बीस रुपये बिक रहे हैं ये जो हम फर्क कर रहे हैं हम ये अपने पास से पैसे मिला रहे हैं हम लेते दो सौ बीस हैं लेकिन देते एक सौ पैंसठ हैं सही है ना दाल चना है हमारे पास आधा किलो नब्बे रुपये वो मार्केट में एक सौ बीस रुपये के जी है दाल मूँग हमारे पास सौ रुपये हम बेच रहे हैं एक सौ चालीस रुपये मार्केट में एक सौ अड़तीस रुपये मार्केट में है दाल मसूर सौ रुपये हम बेच रहे हैं और एक सौ चालीस रुपये वो भी मार्केट में है बेसन हम सौ रुपये का बेच रहे हैं आधा किलो बेसन एक सौ तीस रुपये का मार्केट में है सॉल्ट तकरीबन पंद्रह रुपये का हम बेच रहे हैं और पचास रुपये का मार्केट में है इस टाइम और वाइट चना है एक सौ का हम बेच रहे हैं एक सौ का है मार्केट में शुगर है हमारे पास सौ रुपये एक सौ की करंट मार्केट में है अब 130 भी आपको कहीं ना कहीं शुरू हो जाएगी मिलना एवरी डे तकरीबन जो 370 वाला पैकेट है ना ये तीन सौ का हो चुका है ये हम लोग तीन सौ का दे रहे हैं अभी और ये तीन का ही देंगे हम उसके बाद आ गया मिर्चें मिर्चें हमारे पास ये नेशनल की मिर्चें हैं तकरीबन ये हम लोग दे रहे हैं अस्सी रुपये का सही है उसके अलावा आटा हो गया आटा सात सौ अस्सी रुपये का हो गया और मेरे ख्याल से अब आप लोग को आठ सौ आठ सौ बीस रुपए का मिलेगा और हम लोग इसको छ सौ रुपये का दे रहे हैं पाँच किलो पाँच किलो पाँच किलो डब अशरफी का डब ऑयल ऑयल मिजान का दे रहे हैं हम पाँच सौ रुपये का तकरीबन साढ़े छः सौ रुपये का हो चुका है वो अभी तक मार्केट हाँ और इससे पहले हम लोग ने पिछला बचत बाजार लगाया था तो हम लोग ने हरीसा बेचा था तीन सौ नब्बे का जो कि वो चार सौ अस्सी या पाँच सौ रुपये तक का था सही। अच्छा आपका इरादा क्या है कब तक ये लगाएंगे इनशाला जितना ज्यादा हम लोग काम करते हैं फंडिंग की बेस पे ना मतलब सही है जितनी ज़्यादा हमारे पास फंड्स होते हैं हम उतना ज़्यादा और इन इस बार अच्छी खासी हमें काफ़ी लोगों ने सपोर्ट की है बहुत अल्लाह का शुक्र है तो इस बार हम लंबा ही तो आपका कोई इ है कोई, इदारा है, कोई किस तरीके से आपसे कोई रहा कर सकता है हमारा ये फूड वर्ल्ड एक ही इधारा है फूड फूड वर्ल्ड और आई एम वेलफेयर बेसिकली मेरा अपना है आई एम वेलफेयर उससे वो उन्हीं का फूड वर्ल्ड एक इदारा है और उनके ज़रिए लोग डोनेशन देते हैं मोबाइल नंबर बताइए ज़ीरो थ्री वन थ्री टू सेवन टू सेवन डबल फोर सेवन बाकी इसका एड्रेस आपको आसान ये पड़ेगा कि आप आएंगे वाटर पम्प चौरंगी से गुलबर्ग की तरफ तो आपको रहीम हॉस्पिटल दिखेगा सामने की तरफ रहीम हॉस्पिटल के बिल्कुल सामने हमारा बचत बाज़ार है चले जी शुक्रिया बहुत अच्छा लगा और अल्लाह ताला आप लोगों को इसी तरह कामयाब करे आवाम के लिए उम्मत के लिए ये काम आप लोग कर रहे हैं और रमज़ान में जिस महीने में हर नेकी का कई गुना, गुना बढ़ के मिलता है तो अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे और विवर्स से मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोग भी हिम्मत करें इन जैसे लोगों का साथ दें जो आवाम के बारे में सोचते हैं अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा हमें दुआओं में याद रखिएगा मिलेंगे इन किसी और नेक्स्ट वीडियो में असलम वरहमल वर्कू चैनल खास और आम की टीम आपसे आपके दिल की किसी कारोबार की या माशरे के फायदेमंद मशवरों की मालूम हासिल करना चाहती है। अगर आप हमसे राबा करना चाहें और किसी जायज मकसद के तहत वीडियो बनाना चाहें तो हमसे राबा कर सकते हैं अपनी वीडियो बनाने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें शुक्रिया